सावर। फ्रेंड्स मैं आपको कुछ नया ही सिखाती हूँ। तो आज फ्रेंड्स मैं आपको कुछ नया ही सिखा रही हूँ, रिंगटोन कट करना और उसके बाद अगले वाली वीडियो में मर्ज करना, उसके बाद कन्वर्ट करना। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम जो कट करेंगे, इसके लिए प्ले स्टोर से एक ऐप को डाउनलोड करें। हम लिखेंगे ऑडियो MP3 कटर, मिक्स कन्वर्टर एंड रिंगटोन मेकर। फ्रेंड्स ये जो है एक ही ऐप आपको सारे काम करके दे देता है। इसमें आपको बार बार मर्ज वाला अलग अलग आपको ऑप्शन लेना नहीं पड़ेगा। पर आज मैं आपको सिर्फ एंड सिर्फ कट करना सिखाऊंगी, मर्ज करना आपको अगले वाली वीडियो में सिखा दूंगी ताकि आप रिंगटोन बना सको। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम ओनली एंड ओनली आज कट करना सीखेंगे। तो मैं उसका पार्ट्स के बारे में आपको बताऊंगी और उसके बाद उसको कट कैसे किया जाता है, सिर्फ एंड सिर्फ वो सेव करना और कट करना ही आपको इसमें बता पाऊंगी। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम इसको ओपन कर लेते हैं। ये देखिए आप यहाँ आपको खूब सारे मिल जाएंगे, आप अपने अनुसार यहाँ जो भी चाहिए ले सकते हो। इतने सारे आपको कट के मिल जाएंगे। तो आपको जो पसंद हो फ्रेंड्स वो आप यहाँ से ले लेना। इतने सारे ऐप है तो यहाँ आप आके देख सकते हो, पर मुझे ये पसंद है तो मैं ये ले लेती हूँ। मतलब मेरी जो चॉइस है वो यही है और मैंने इसको इंस्टॉल कर रखा है। तो मैं अब इसको ओपन करूँगी। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स इसका इसका इंटरफेस आता है, इसमें ऐड चलते हैं। ये बात आप मान के चलिए, कोई भी आप ऐप लोगे तो उसमें एड्स बहुत मतलब 95% में एड्स रहते हैं। अब सिर्फ 5% ऐप ऐसे हैं जिसमें ऐड नहीं रहते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ मैं आपको इसके बारे में पहले बता देती हूँ। देखो यहाँ ऑडियो कट कर सकते हो, ऑडियो का आप मिक्स कर सकते हो, यहाँ पे आप मर्ज कर सकते हो और यहाँ पे टैग एडिटर कर सकते हो, रिकॉर्ड कर सकते हो। अपनी आवाज़ को भी आप यहाँ मतलब उसमें मिक्स कर सकते हो, ऑडियो कन्वर्ट कर सकते हो आप, और वीडियो को भी ऑडियो में कन्वर्ट कर सकते हो। और यहाँ पे आपने जो बनाया वो सारा आपका क्रिएशन यहाँ रहेगा। ये जो है आपका स्टोर है, यहाँ से आप शेयर कर सकते हो। और यहाँ से कुछ नया खरीदना चाहते हो तो ये ट्रोलिंग का निशान आप सब समझते हो, ऑनलाइन जो भी खरीदना चाहते हो तो ये आपको यहाँ मिल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब सबसे पहले मैं आपको कट करना सिखा रही हूँ। तो सबसे पहले हम ट्रिम में चलेंगे, ऑडियो के ट्रिम में। यहाँ एक गाना हम आपको दिखाते हैं। मैंने 2-3 पहले से काट रखे हैं, उसके बाद आपको बता रही हूँ। तो ये वाला कट करना है फ्रेंड्स। यहाँ देखना, सबसे पहले आप ये यहाँ ट्रिम का है, ट्रिम करना है तो ये ऊपर वाले को आपको लेना है। ये जो दोनों ऑप्शन है इनसे ट्रिम होता है। जितना आपको काटना है उस ऑप्शन पे आपको बजाने के बाद उससे ले जाना है। ये पीछे जाने का है, ये बजाने का है और ये आगे जाने का है। मतलब आप गाने को आगे निकालना चाहते हो तो इससे निकाल लोगे। और ये जूम एंड जूम इन है, जूम आउट एंड जूम इन है। तो फ्रेंड्स ये स्टार्ट करने का है और यहाँ नीचे ये एंड करने का है। तो आप कौन से टाइमिंग पे उसको स्टार्ट करना चाहते हो और कौन से टाइमिंग पे उसको एंड करना चाहते हो, ये दोनों का कॉम्बिनेशन आप देख लेना ज़रूर से। तो जैसे मैं ये यहाँ से मतलब मैं आपको एक नया एक काट बता देती हूँ। तो ये देखिए मैंने यहाँ से इसको लिया, इस तरीके से, या फिर ऐसे थोड़ा सा इसको ऐसे इतना काटना चाह। तो आप फ्रेंड्स ऊपर देखिए, आपको ये ट्रिम वाले पे ऐसे करना है। और ये गाना फाइल का नाम आप देना चाहो तो यहाँ दे सकते हो। मतलब पहले से लिखा हुआ है, फिर भी आप अपना नाम कुछ लिखना चाहो तो यहाँ फ्रेंड्स आप उसमें लिख सकते हो। आप लिखना चाहो तो ये यहाँ पे आप अपना नाम लिख सकते हो। आपके पास बहुत सारे आपने कट कर रखे हैं और आपको वहाँ पहचानने में कोई गड़बड़ हो ना, तो फ्रेंड्स यहाँ से आप उसको लिख सकते हो, गाने का नाम लिख सकता है। मैंने ये गाना 2-3 ही काटे हैं तो स्वाभाविक सी बात है, मेरे पास फ्रेंड्स कम ही है तो मैं इसको ऐसे ही रहने दी। अब फ्रेंड्स आप उस गाने को यहाँ पे बजा के देख सकते हो।
आसमान में देखूंगा धीमे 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 ये बुक माई क्रिएशन में आपको मिल जाएंगे। मैंने ये कट किए तो इनका टाइमिंग आप देख लेना कि जहाँ से अब ये यही ऑप्शन होता है फ्रेंड्स कि हम मिक्स भी कर सकते हैं, मर्ज भी कर सकते हैं। तो यहाँ मिक्स करने के लिए आपको कुछ अपनी ऑडियो भी मिक्स कर और वीडियो को भी ऑडियो में कन्वर्ट कर सकते हो यहाँ से। तो ये आपको दो ऑप्शन है, इसके बाद ही बताऊंगी फ्रेंड्स। तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। फ्रेंड्स पसंद आया तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना।